वर्षा ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और हम आए हैं नोएडा सिटी सेंटर लॉजिक्स मॉल। और यहाँ पे हवा चल रही है, हवा की वजह से मेरे बाल थोड़े ख़राब हो गए। तो मैं आपको लेके चलता हूँ मॉल के अंदर। लॉजिक सिटी सेंटर मॉल का नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन वेब सिटी सेंटर नोएडा रहेगा। अगर मेरे आप चैनल पे नए आए तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मेरा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलते हैं अब मॉल के अंदर, लेके आपको घुमाते हैं मॉल में।